रोटी, चिकन मसाला, प्याज, स्प्राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं। गला हो जाएगा क्या? कौन है वो? हाथ से चला
खराब हो रहा है, खराब हो रहा था वो। गधे हो गधे। चिकन लेग पीस। कितना टाइम हुआ? 5। अरे मेरे पास गाड़ी है, गाड़ी छोड़ दे, काय बोल। चलेंगे हम पानी छोड़। अगर मुझे ऐसे भी शाही पनीर बनाना, बिना पनीर चिल्ली बनाना आता है। रेसिपी देख के आना, जानते हैं रेसिपी में मेरे दोस्त। उतनी ना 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 2 बार होता है, 3 बार होता है, एक बार और होता है, चाय पी ली होती है। जो वाला भारत से सामान होता है, एक दो करते हैं। अबे स्कोर नहीं बढ़ रहा यार। कोई दिक्कत नहीं, तुम लगाते रहो, कोई बढ़ेगा सीधे एग्जाम में। उसका टेंशन मत लो, तुम खाली देते रहो डेली। 40 में 20 आ रहा है, 22 आ रहा है, क्या होगा ऐसे तो? क्लर्क को नहीं मिलेगा, क्लर्क मिलेगा। खा भी नहीं। हाँ आ जाएंगे आधा घंटा। नहीं नहीं, आधा घंटा में आएंगे। कुछ बता जब एक कंप्यूटर है। अब बंद कर दो।